भाई मतलब अभी लिटरली ये देखो मैं कहाँ पे हूँ। भाई इस वक्त मेरे को इधर कुछ नहीं मालूम है, बस घूमते घूमते कहाँ चला है, अभी पहाड़ पे चला आया ना लिटरली। ये देखो अभी आगे पहाड़ है, आई नो, बट दिखाता हूँ ना ऐसे। ये देखो भाई अभी अपन लोग माइंडेड पहाड़ पे आ चुके हैं गाइज। ये पहाड़ है आगे, और यहाँ से देखो बिल्डिंग्स महाराष्ट्र की। अभी इधर से अपन लोग आए